अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हैं आप सब? वालेकुम अस्सलाम सर। मैं ठीक हूँ से आप मैं बताएंगे। भी ठीक हूँ। वालेकुम सलाम सर, मैं ठीक, आप बताएं। मैं भी ठीक। चलें जी। कौन कौन आ गया अब? ठीक है। कल की क्लास में हमने कुछ नहीं किया था, कल तो क्लास ही नहीं हुई थी ना, क्योंकि हमारे नेट का इशू था। तो उससे पहले क्या किया था हमने? किसी को याद है कुछ? मेरे ख्याल में कोई टूर किया था हमने। एक्सटेंशंस डाली। नहीं नहीं, क्लास नहीं। में एक्सटेंशंस डाली थी हमने। हाँ, एक्सटेंशन डाली थी तो अकाउंट बना ही मान आपका? नहीं बना। नहीं बना। चलो आज फिर आपका अकाउंट बनवाते हैं, ठीक है। बाकियों का, जिनका नहीं बना हुआ, तो वो भी देख लें। अभी हम एक दो वेबसाइट्स हैं वो देख लेते हैं। ठीक है, साउंड इफेक्ट्स वाली, और क्या कहते हैं उनको? हाँ, साउंड्स ही हैं, साउंड इफेक्ट्स। मतलब क्या है, जब जो हम वीडियो के बैकग्राउंड के अंदर लगाते हैं डिफरेंट साउंड। ठीक है। मीम साउंड्स हो गए, और मीम साउंड्स और बैकग्राउंड साउंड्स, डिफरेंट जो मतलब के वीडियोस के बैकग्राउंड के अंदर लगे होते हैं अक्सर वीडियोस में। ठीक है। तो वो एक ही वेबसाइट के अंदर है सारे। तो वो आप सर्च करके ना अपनी वीडियोस के पीछे भी लगा सकते हैं। वो देखते हैं हम। उसके बाद फिर ईमान का वो बनवाते हैं, अकाउंट। चलिए जी, मैं स्क्रीन शेयर कर लूँ। एक मिनट ईमान, आपका ना वो, मैं पहले ये दिखा लूँ ना, फिर आपका एंड में बनवाता हूँ। आपका अकाउंट फिर बनवाते हैं, ठीक है। तो स्क्रीन शेयर हो गया सबको? नो सर। नो। यस हाँ अभी सर हो अभी हो गई। स्क्रीन आपको कलरफुल ही दिख रही है ना? ब्लैक एंड वाइट तो नहीं दिख रही? नहीं ब्लू नहीं दिख रही है। ब्लू। क्या? ब्लू दिख रही है, उसमें बहुत सारी एप्स हैं। हाँ आप सही है। ठीक है। अच्छा जी, चलो। पहली वेबसाइट हमारे पास है जी, साउंड इफेक्ट्स वाली। वो है, उसका नाम है जी माई इंस्टेंट। ठीक है, माई इंस्टेंट। माई इंस्टेंट्स। ठीक है। माई इंस्टेंट सर्च करोगे ना तो आपके पास ये आ जाएगी, ये पहली वेबसाइट जिसके ऊपर बटन बना होगा। ठीक है। इसका ये देखो, ये पढ़ लो आगे से ना, द लार्जेस्ट इंस्टेंट साउंड बटन वेबसाइट इन यूनाइटेड स्टेट्स होगा मेरे ख्याल है। हाँ, यूनाइटेड स्टेट्स है। तो इसको हम कर लेंगे ओपन। अब ये देखो, यहाँ पर ना आपको बहुत सारे साउंड इफेक्ट्स मिलेंगे। ठीक है। मीम साउंड भी होंगे इसके अंदर, और बैकग्राउंड के अंदर जो हम साउंड लगाते हैं, साउंड इफेक्ट्स डिफरेंट, तो वो भी होंगे इसके अंदर। ठीक है। अब एक मिनट, आपको साउंड आती है कि नहीं? एक मिनट, मैं इसको प्ले करता हूँ, आप बताना कि आपको इसकी साउंड आती है कि नहीं। इसकी आवाज़ आ रही है? नहीं। नो सर। नो एक मिनट, सर। मैं स्टॉप शेयर करके फिर से करता हूँ तो आएगी फिर। नेट शेयर साउंड। ठीक है। अब आएगी आपको आवाज़ इसकी। तो इसके अंदर देखो, ये बहुत सारे हमारे पास जो है ना साउंड इफेक्ट्स हैं। ठीक है। अब इसको हम करते हैं प्ले। अब आई है? यस सर। हाँ। ये रहा दिया आपने। ठीक है, ये ना, इसके अंदर बहुत सारे साउंड इफेक्ट्स हैं। ठीक है। वो ऐसे करते जाओगे नीचे, ये आते जाएंगे, और अगर कोई सर्च करना हो तो वो भी कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर जैसे मैं सर्च करता हूँ, भी करता हूँ जी गन शॉट। ठीक है। अब यहाँ पर ये गन शॉट वाले जितने भी साउंड इफेक्ट्स होंगे ना, तो वो इसके अंदर आ जाएंगे। अब देखते हैं यहाँ पर, कोई चला के देखते हैं। ठीक है।
ये करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर ये बहुत सारे जो है ना हमारे पास साउंड इफेक्ट्स हैं। ये गन शॉट के हैं सारे। ठीक है, तो आपने कोई और सर्च करना हो तो वो भी कर सकते हैं। और इसके मेन पेज के ऊपर भी आपको बहुत सारे मिलेंगे। ठीक है, अब ये देखो। ठीक है, ये आपने सुने भी होंगे बहुत सारे इनमें से। बहुत सारे सुने हुए। हाँ, एक मिनट आपको दिखाता हूँ। रुको जरा, इसको रिफ्रेश कर लूँ मैं। बल्कि इस पे आ जाओ, इस पे अब। एक मिनट। ठीक है, इसके अंदर बहुत सारे साउंड्स होंगे। अब ये ठीक है, तो ये ना इसके अंदर ये इनको आप डाउनलोड कर सकते हो। ठीक है, डाउनलोड कैसे करना है वो हम इस शेयर वाले बटन के ऊपर दबाएंगे। ठीक है, चल जाओ। कहाँ गया इसका ऑप्शन? सलाम वालेकुम वाला चला है। जरा रुको। इसके लिए मेरे ख्याल में लॉग इन करना पड़ेगा। अच्छा, इसको लॉग इन कर लेते हैं ना, इसके साथ, गूगल के साथ। ठीक है। से डाउनलोड भी हो जाएगा ना। हाँ, डाउनलोड भी हो जाता है। ठीक है, अब इस पे एक मिनट करके देखते हैं। यहाँ पर ऑप्शन था, एक मिनट। ठीक है। अगर जिसको जौन सी हमने साउंड इफेक्ट को डाउनलोड करना है ना, तो वो उसके जो है ना, ये नेम जो लिखा हुआ है उसका, उसके ऊपर जाएंगे, नेम के ऊपर क्लिक करेंगे। ठीक है, तो वो हमें यहाँ ले आएगा। उसके बाद ये लिखा हुआ है, ठीक है, डाउनलोड MP3, इसको क्लिक करेंगे तो वो देखो डाउनलोड हो गई है। ठीक है, अब ये हमारे उधर चली गई होगी डाउनलोड्स के अंदर। ठीक है, ये देखो, ये आ गई है। ठीक है, अब इसको प्ले करते हैं। बल्कि आपको शो नहीं हो रहा होगा। चलिए, ठीक है, एक मिनट। हम्म तो डाउनलोड का भी पता चल गया आपको कि इसको डाउनलोड कैसे करना है हमने। ठीक है, अब ये यहाँ पर ना जो पाकिस्तान के ट्रेंड के मुताबिक आ रहे हैं सारी जो वॉइसेस हैं। अगर इसके साथ मैं VPN कनेक्ट करता हूँ और किसी और कंट्री का वो करता हूँ, तो यहाँ पर जो है उसके मुताबिक आएंगे साउंड इफेक्ट्स। ठीक है, यहाँ पर एक मिनट। हम्म, ठीक है, यहाँ पर ये अम्मी बचन। ठीक है, यहाँ पर आपको बहुत सारी मिल जाएंगी। ठीक है, एक मिनट। सलाम अलैकुम। Salam alaikum. ठीक है, तो यहाँ पर आपको ना बहुत सारे मिल जाएंगे। अगर सर्च करके भी कोई डाउनलोड करना है तो वो भी वैसे ही होगा। आप यहाँ पर जाके सर्च करोगे, फिर उसके नेम पे जो है ना जाके क्लिक करोगे। अब यहाँ पर मैं करता हूँ जी, डॉग बार्किंग। ठीक है, ठीक है। ओह माय गॉड। ठीक है, तो ऐसे ना यहाँ से आप भी अपनी वीडियोस के पीछे लगाने के लिए, जैसे वो एडिटिंग करते हैं ना हम कैनवा के अंदर, तो उसके अंदर जैसे हम क्लिप्स जोड़ते हैं। अगर आपको कहीं वॉइस चाचा। लगानी हो, इफेक्ट्स लगाने हो, वॉइस इफेक्ट्स,
तो वो आप लगा सकते हैं कैनवा के अंदर भी और कैपकट के अंदर भी। ठीक है, ये तो हो है। गए हमारे ये वाले साउंड इफेक्ट्स। ठीक है, साउंड इफेक्ट्स यहाँ से आप कोई भी कर सकते हो डाउनलोड। ठीक है, कोई भी, बहुत सारे होंगे यहाँ पर, हजारों नहीं, मेरे ख्याल में लाखों होंगे इसके अंदर। ठीक है, तो वो आप इसके अंदर से जो सा चाहो सर्च भी कर सकते हो। मीम साउंड भी होंगे इसके अंदर और साउंड इफेक्ट्स भी होंगे जो बैकग्राउंड के अंदर हम है। लगा सकते हैं। ठीक है, हाँ जी। इसमें हम खुद ही जनरेट कर सकते हैं सब। नहीं, खुद नहीं जनरेट कर सकते, ये जो ऑलरेडी बने ओके। हुए होते हैं ना, वो होते हैं इसके अंदर। ठीक है, मतलब कि ऑलरेडी जो मीम्स बनी हुई हैं या साउंड इफेक्ट्स हैं ऑलरेडी, या चीज़ों के साउंड हैं, तो वो ऑलरेडी जो बने हुए हैं ना वो इसके अंदर होंगे। ठीक है, डिप्रेशन। मैं में डिप्रेशन में रहता हूँ हमेशा, अब भी मैं डिप्रेशन में हूँ, माँ कसम। क्या among us all। ठीक है, ये देखो, ये सारी आप देखते हो ना वीडियोस, उनके पीछे लगे होते हैं ये साउंड्स। ठीक है, तो आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। ये वाली भी सुनी होगी, ये वाली भी। ठीक है, ये भी, मतलब कि यहाँ पर सारी होंगी जो आपने सुनी हुई है ना, वो सारी यहीं पर होंगी। ठीक है, अब ये हो गया हमारा साउंड्स वाला। अगर साउंड्स ऐड करने हैं किसी वीडियो के अंदर तो वो यहाँ से सर्च करके आप ऐड कर सकते हो। ठीक है, अब चलते हैं जी वीडियोस के ऊपर। अच्छा, हुक्स पता है आपको क्या होते हैं? वीडियो का हुक क्या होता है? मतलब कि वीडियो का पहला 3 सेकंड जो होते हैं, पहले 3 सेकंड, उसको कहते हैं हुक। ठीक है, आपने ऐसी भी देखी होंगी वीडियोस। अच्छा, मैं पहले वेबसाइट यहाँ सर्च कर लेते हैं ना, फिर उसके देखते हैं कि हुक क्या होता है, उसका क्या यूज़ करते हैं हम। अब हम यहाँ लिखते हैं जी ट्रांजिशनल। ट्रांजिशनल हुक। ठीक है, ट्रांजिशनल, ठीक है। सर आपकी स्क्रीन स्टक हो गई है। म्यूट हो गया था ना इसीलिए। अभी कर रहा हूँ फिर से। ठीक है, तो ये वेबसाइट का नाम है ट्रांजिशनल हुक। ठीक है, इसको हम कर लेते हैं सर्च। ये सर्च करेंगे तो हमारे पास जो है ना ये वाली वेबसाइट आ जाएगी, ट्रांजिशनल हुक्स। अब अब ये भी आपने देखे होंगे बहुत सारे हुक्स इनमें से भी। हुक क्या होता है कि जो मतलब कि आपकी वीडियो के ऊपर रोक के रखता है देखने वाले को। ठीक है, पहले 3 सेकंड्स के अंदर जो होते हैं ना, वो या तो बंदा स्वाइप कर देता है आपकी वीडियो को, या जो है देखता रहता है। तो यहाँ पर जो है ना आपको हुक्स मिलते हैं बहुत सारे। एक मिनट, हुक मतलब कि आपकी वीडियो के ऊपर रोक के रखने वाली जो वीडियोस होती हैं ना, उनको हुक कहते हैं। अब यहाँ पर एक मिनट दिखाता हूँ आपको, जो आपने देखा होगा शायद। ये छोटे छोटे होंगे बिल्कुल। ठीक है, फर्स्ट 1 to 2 सेकेंड्स के अंदर जो क्लिप लगता है ना, वो यहाँ पर होंगे। ठीक है, अब ये छोटी छोटी वीडियोस हैं, मतलब कि ऐसी वीडियोस जो बंदा देख के रुक जाए। अब इसके अंदर भी हम करते हैं, लॉग इन करता हूँ तो आपको दिखाता हूँ फिर। अच्छा, एक मिनट। सर। ये आपने देखी है ये वाली वीडियो ना, ये वाली? जी देखिए। हाँ, ये भी देखी होगी। तो इसको देख के बंदा रुक जाता है ना, तो ये इसीलिए लगाते हैं कि बंदा जो है आपकी वीडियो के ऊपर रुक जाए। इसलिए इनको हुक्स कहते हैं। हुक का क्या मतलब होता है? कांटा। ठीक है, अब ये देखो, ऐसी वीडियोस होंगी तो आप रुक ही जाओगे ना। ये देखो, तो ये ऐसी वीडियोस इसीलिए लगाते हैं कि मतलब कि बंदा जो है ना वीडियो स्क्रॉल करता करता रुक जाए। अब ऐसी वीडियोस तो आपने देखी होंगी
और आप उन पे रुक भी जाते होगे, ठीक है। रुक जाते हो ना ऐसी वीडियोस जब आती हैं, इसमें कुछ यस। हो रहा होता है, फिर आप कहते हो कि देखें कि आगे क्या होगा, इसलिए फिर आप रुक जाते हो, ठीक है। तो इसीलिए इनको कहते हैं हुक्स, मतलब कि कांटा। जैसे फिशिंग हुक होता है ना, मछली को फंसा देता है, तो ये आपको फंसा देते हैं। तो ये आप अपनी वीडियोस की जो है ना स्टार्ट में यूज कर सकते हो, अपनी वीडियो का जो है ना वो क्या टाइम, वॉच टाइम बढ़ाने के लिए, या उसके जो है ना व्यूज बढ़ाने के लिए। तो इसको भी, एक मिनट, आपको मैं, बल्कि आपको मैं ना ग्रुप में भेजूंगा एक वीडियो, उसके अंदर मैंने एक यूज किया था, ठीक है, ये वाला हुक। इसके अंदर वो एक आदमी होता है, उसके पीछे बैल भाग के आ रहा होता है, उसको फिर मार देता है, फिर जो है फिर वो मेरी वीडियो शुरू हो जाती है। तो मतलब कि ये आपका जो है स्वाइप रोकने के लिए होते हैं, इसलिए इनको हुक्स कहते हैं। तो यहाँ पर आपको ना बहुत सारे हुक्स मिल जाएंगे, ठीक है। ये है जी हुक लाइब्रेरी, इसके अंदर आप आते हो, ये वीडियोस देखो, फिर आप नीचे जाओगे, ठीक है। अगर आपने और सर्च करने हैं, यहाँ पर ये देखो, ये आप सेकंड पेज पे हैं, हम थर्ड पे चले जाते हैं, तो वहां पर जो है वो और हुक्स होंगे। तो आप यहाँ पर अपनी मर्जी का जो है ना हुक सर्च करके जो है अपनी वीडियो के स्टार्ट में लगा सकते हो, ठीक है। अब एक मिनट ओपन हो जाए जरा। ठीक है, ऐसी वीडियोस मतलब कि जिनके अंदर सस्पेंस हो, मतलब कि जो अगले बंदे को रोक दें, तो वो यहाँ पर बहुत सारे हुक्स होंगे। जो आप डाउनलोड करना चाहो वो आप यहाँ पर आओगे ना, जिस वीडियो को आपने डाउनलोड करना है, समझे कि मैंने अगर इसको करना है, तो यहाँ डाउनलोड नाउ पे क्लिक करूंगा, ये हमारे पास ओपन हो जाएगी, ठीक है। यहाँ पर थ्री डॉट्स पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर डाउनलोड पे क्लिक करूंगा, तो वो देखो डाउनलोड हो गई है, ठीक है। तो ऐसे ना आप इसके अंदर जो है डाउनलोड कर सकते हो अपनी वीडियोस, कोई भी हुक सिलेक्ट करके ना इसके अंदर आप डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। पहले हमने देखा कि साउंड इफेक्ट्स हमारे वो कैसे डाउनलोड करने हैं और कौन सी वेबसाइट से करने हैं। उसका नाम क्या था, माई इंस्टेंट्स, ठीक है। यहाँ पर आपको दुनिया जहान के जो है ना वो साउंड इफेक्ट्स मिल जाएंगे, मीम साउंड्स भी मिल जाएंगे, जो मीम्स में इस्तेमाल होते हैं, ठीक है। मतलब कि इंटरेस्टिंग बनाने के लिए वीडियोस को हम लगाते हैं ना उनके पीछे, जब ये लगी होती हैं तो आप देखते हो ना इनको। एक मिनट, ये वाली भी सुनी होगी, सुनिए ना, वो जो मुर्गा बैठा होता है उसके ऊपर, दरख्त के ऊपर, और वो आवाज निकाल रहा होता है ऐसे। हाँ, ये वाली यस भी, सर, सुनिए। ये ये वाली भी सुनी होगी, ये भी। चलो, ठीक है। तो यहाँ पर ना बहुत सारी हैं, ये तो खत्म होने ही नहीं आएंगी, आपको यहाँ से सर्च करनी पड़ेंगी, ठीक है, जो आपको ज़रूरत है। तो वो आप यहाँ पर सर्च करोगे, वो आपको मिल जाएगी, ठीक है। ये हो गया माई इंस्टेंट्स, ये हमारा वॉइस ओवर वाला, मतलब कि साउंड इफेक्ट्स वाला वाली वेबसाइट। इसको लिख लो, अगर लिखना है तो इसको नोट कर लें आप, इस वेबसाइट को। दूसरा क्या था हमारा, हुक्स, ट्रांजिशनल हुक्स, ठीक है। तो यहाँ पर आपको बहुत सारे हुक्स मिल जाएंगे, वो भी फ्री हैं, ठीक है। फ्री हुक्स मिल जाएंगे, और इससे जो है ना आपको फ्री साउंड इफेक्ट्स मिल जाएंगे, ठीक है। तो ये दोनों आप नोट कर लो इनके नाम। कर लिए। ठीक है। और ना ये माई इंस्टेंट्स की तरह एक और वेबसाइट भी है, उसका भी आप नाम जो है ना वो कर लो। इसका नाम है जी मिक्स किट, ठीक है। यहाँ पर भी आपको साउंड इफेक्ट्स मिल जाते हैं बहुत सारे। जैसे अब मैंने यहाँ पर गन सर्च किया था, तो ये देखो, ठीक है। तो यहाँ पर जो है ना हमें यहाँ पर भी बहुत सारे साउंड इफेक्ट्स मिल जाते हैं, वो भी आप सर्च करोगे यहाँ पर जाके ना। अच्छा, साउंड इफेक्ट्स के साथ ना यहाँ पर हमें वीडियोज भी मिल जाती हैं, म्यूजिक भी, टेम्पलेट्स भी, और आइकॉन्स भी, ठीक है। तो यहाँ पर आपने जो चीज़ आपको चाहिए वो आप सिलेक्ट करोगे, समझो कि अभी मैंने साउंड इफेक्ट्स किया हुआ था सिलेक्ट। अब हम करते हैं जी वीडियोज पे, ठीक है, या आइकॉन्स पे। अब यहाँ पर हम कोई सर्च करते हैं जी, आइकॉन, आइकॉन किस चीज़ का करें जी, रोड साइन कर लें।
ठीक है, यहाँ पर आपको मिल जाएंगे, लेकिन ये मेरे ख्याल में पेड है, ये वाला जो फीचर है ना इसका, वो आपको दूसरी वेबसाइट पे ले जाता है। अभी के लिए हम क्या करेंगे कि साउंड इफेक्ट्स तक ही रखते हैं इसको, ठीक है। साउंड इफेक्ट्स हैं हमारे पास। यहाँ पर आप आएंगे मिक्स किट के अंदर, जब आप आएंगे ना तो आपको ऐसे दिखा रहा होगा, ठीक है। आपके सामने ये वाला इंटरफेस होगा। फिर आप जाएंगे यहाँ पर वीडियोस पे क्लिक करेंगे, और यहाँ पर जो है ना साउंड इफेक्ट पे क्लिक करेंगे, और यहाँ सर्च करेंगे हम जो भी हमें साउंड चाहिए, ठीक है। यहाँ पर भी हम वही कर लेते हैं कि गन शॉट, ठीक है। गन सर्च करते हैं। हमने गन सर्च किया, यहाँ पर हमें साउंड मिल गई बहुत सारी, ठीक है। ठीक है, इससे भी आप जो है ना डाउनलोड कर सकते हो, ये भी फ्री है। ठीक है, जो भी आपको साउंड चाहिए हो वो आप यहाँ सेलेक्ट करोगे, ऊपर सर्च करोगे, ठीक है। यहाँ पर डाउनलोड पे आके क्लिक करेंगे, इसको क्लिक करेंगे तो जो है ना वो डाउनलोड हो गई है, ठीक है। ये आपको दिखाएगा, इसको आपने नहीं छेड़ना, इसको सिंपली क्रॉस कर देंगे। अगर इसको क्लिक करेंगे तो ये आपको दूसरी वेबसाइट पे ले जाएगा, वो पेड है। तो आपने जो है ना इसको सिंपली यहाँ से आप वो कर सकते हैं। अब म्यूजिक को देख लेते हैं जी, म्यूजिक फ्री है कि नहीं। अच्छा, म्यूजिक भी फ्री है यहाँ पर, ठीक है। मतलब कि बैकग्राउंड म्यूजिक जो हम वीडियो के मतलब कि बैकग्राउंड के अंदर लगाते हैं, जो थोड़ी आवाज में चल रहा होता है, आपने अक्सर वीडियोस के अंदर देखा होगा, ठीक है। अब यहाँ पर देख लेते हैं हम। ठीक है, यहाँ पर आपको ना बैकग्राउंड म्यूजिक भी मिल जाते हैं, ये भी अच्छी चीज़ है। ये भी फ्री है, ठीक है। जो भी आपने बैकग्राउंड म्यूजिक सेलेक्ट करना है वो आपने डाउनलोड करना है, ठीक है। तो यहाँ पर आप जाएंगे, सिंपली डाउनलोड के बटन पर क्लिक करेंगे और वो आपका जो है ना डाउनलोड हो जाएगा। तो ये काम आ सकते हैं जब आप वीडियो बनाने लगेंगे, तो ये चीज़ें आपको काम आएंगी, ठीक है। बैकग्राउंड में म्यूजिक लगाने के लिए आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं कोई, मतलब कि जैसे अक्सर वीडियोस में हम देखते हैं ना यूट्यूब के अंदर, जो हल्का सा म्यूजिक लगा होता है पीछे बैकग्राउंड के अंदर, तो वो हम यहाँ से करेंगे डाउनलोड, और उसको जाके ना कैपकट के अंदर या कैनवा के अंदर उसको जो है वॉइस ओवर के नीचे डालेंगे, और उसकी वॉइस को थोड़ा सा कम कर देंगे, वॉल्यूम को, ठीक है। तो वो मतलब जो वॉल्यूम उसके अंदर बैकग्राउंड के अंदर प्ले होता रहेगा, तो आपको जो है ना वो इंटरेस्टिंग लगती है, जो है ना वॉइस होती है, वीडियो होती है। तो इसके लिए हम करते हैं यूज़। तो ये आपको एक फ्री वेबसाइट मिल गई है, जहाँ से जो है ना आप अपने वो बैकग्राउंड म्यूजिक जो है डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। ठीक है जी, इसको भी आपने है ना नोट कर लें, इसका नाम है मिक्स किट। इसके अंदर आपको जो है म्यूजिक भी मिल जाता है, बैकग्राउंड म्यूजिक, और जो है साउंड इफेक्ट्स भी मिल जाते हैं, ठीक है। अच्छा, वीडियो को भी देख लेते हैं, ये भी फ्री है कि नहीं। चलें जी, वीडियोस भी आ गई हैं। अच्छा, यहाँ पर आपको ना स्टॉक वीडियोस या जो है ना इमेजेस मिलेंगी, ठीक है। इमेजेस तो नहीं, खैर वीडियोस ही हैं। स्टॉक वीडियोस मतलब कि जो आप अपनी वीडियोस के अंदर यूज कर सकते हैं। ऐसे भी वीडियोस आपने देखी होंगी जिसके अंदर जो है ना पीछे से वॉइस चल रही होती है, और ऐसे लैंडस्केप या मतलब कि ऐसी वीडियोस जो है उसके बैकग्राउंड के अंदर प्ले हो रही होती हैं, ठीक है। तो वो यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है जी। और इनको यूज भी कर सकते हैं, और जो है ना यूट्यूब पे अपलोड भी कर सकते हैं। ये फ्री होती हैं और कॉपीराइट भी इनके ऊपर नहीं आता, तो आप इनको जो है ना यूज कर सकते हैं। एक वीडियो को सिर्फ 5 सेकंड तक यूज करेंगे, क्योंकि वो सेफ होता है, उसको फिर यूट्यूब नहीं लाता उससे। अगर आप 5 सेकंड से ज़्यादा करेंगे ना तो फिर वो मसला होता है उसके अंदर, यूट्यूब के अंदर कॉपीराइट स्ट्राइक आ जाती है। अगर उससे जो है आपने कम रखना है 5 सेकंड से, फिर ठीक है। अब यहाँ पर हम सर्च करते हैं जी, कोई भी, हमें कोई भी जो है ना वीडियो चाहिए, ठीक है। हम सर्च कर लेते हैं जी डॉग की। अब डॉग हम सर्च करते हैं, लो जी, आपके पास जो है ना डॉग्स की जितनी भी इसके अंदर
वीडियोस थी ना डॉग के रिलेटेड, जिसके अंदर डॉग है, तो वो आपको इसने दिखा दिया। अब यहाँ पर आप जाते जाएंगे तो यहाँ पर बहुत सारे है ना, बहुत सारी वीडियोस हैं, 20 पेजेस से भी अबव है। तो यहाँ पर हमें ये देखो, हमें बहुत सारी जो है ना डॉग्स के रिलेटेड वीडियोस आ गई हैं, ठीक है। अब यहाँ पर हम करते हैं जी, ये देखो कितनी 463 जो है वीडियोस हमें मिल गई हैं। हम इनमें से किसी को भी डाउनलोड करके जो है अपनी वीडियो के अंदर यूज़ कर सकते हैं। मतलब कि एआई से पहले जो है ना इसी को यूज़ करते थे लोग, अभी भी करते हैं लेकिन एआई से भी बना लेते हैं कुछ लोग। लेकिन अगर आपने उधर से नहीं बनानी और ऐसे ही यूज़ करनी है, तो वो आप यहाँ से डाउनलोड करके अपनी वीडियो के अंदर यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। बिल्कुल एक्यूरेट तो नहीं मिलेगी खैर, लेकिन जो है ना काम हो जाएगा आपकी। अगर आपने डॉग के रिलेटेड कोई वीडियो बना रही हैं तो आपका काम हो जाएगा, ठीक है। ये आप यूज़ कर सकते हैं उसके अंदर। अब मैं यहाँ पर कैट सर्च करता हूँ, उसकी भी हमें वीडियोस दिखा देगा, ठीक है। मैं ये देखो, अब 167 जो है ना फ्री स्टॉक वीडियोस हमें कैट्स की मिल गई हैं। अब यहाँ देखिए, ठीक है। अब ये सारी वीडियोस कैट्स की होंगी इसके अंदर, जिसको हम अपनी वीडियो के अंदर यूज़ कर सकते हैं। तो ये मतलब कि काम आती हैं हमें, हैंडी टूल्स हैं ये कुछ, जो हैं काम आते हैं हमें जब हम कंटेंट क्रिएशन या वीडियोस बनाते हैं। तो ये चीज़ हमें काम आती हैं, ठीक है। जैसे साउंड इफेक्ट्स हो गए, हमें हमारे बैकग्राउंड म्यूजिक हो गए, ठीक है। ये हुक्स हो गए, वो जो मैंने अभी दिखाए हैं आपको ट्रांजिशनल हुक्स वाली वेबसाइट के अंदर। और हाँ, ये स्टॉक वीडियोस भी, ठीक है। तो इनको आप यूज़ कर सकते हैं अपनी वीडियोस के अंदर, ये बिल्कुल फ्री हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है। तो ये आप इसका नेम जो है वो नोट कर लें अपने पास, कर लें। फिर आपका जो है ना ईमान, आपका वो बनाते हैं, अकाउंट बनवाते हैं। कर लिया है। कर लिया, ओके, ठीक है। अब ये मैंने आपको कितनी वेबसाइट दिखाई हैं? तीन, तीन दिखाई है ना, हाँ। अभी एक और भी मैंने निकाल के रखी थी, ये चल नहीं रही। चलें इसको सर फिर हमारा भी देखेंगे। अकाउंट नहीं बना हुआ। क्या? क्या कह रहे हैं? सर हमारा भी अकाउंट नहीं बना। लॉर्ड का? मुस्कुराए माहिन, लॉर्ड का अकाउंट नहीं बन रहा आपका? माइक, यस सर। हाँ तो माइक ओपन करके ना पूरी बात बताया करें, ठीक है। ऐसे आप फौरन से माइक ओपन करके बोल के फिर बंद कर देते हैं, मुझे कुछ पता ही नहीं चलता। पूरी बात बताया करें, ठीक है। चलें आपका अकाउंट बनवाते हैं ना, मैं ईमान का बनवाऊंगा तो आप देख लेना उसके ऊपर कि कैसे बनाते हैं जो है उसका अकाउंट, लॉर्ड का अकाउंट, ठीक है। जी अयान। सर ये सिर्फ लैपटॉप में हो सकती है, मोबाइल में ये सब कुछ नहीं हो सकता। मोबाइल में भी हो सकता है, ओके सर, सेम ही थैंक गूगल यू। है उसके अंदर भी, इसके अंदर भी वही है, आपने बस सर्च करना है वेबसाइट। ये फर्क है कि मोबाइल के अंदर कंट्रोल्स इसकी तरह नहीं होते, जैसे हम इसके अंदर जाके वेबसाइट ओपन करते हैं वो आपको दिखाएगा, छोटी स्क्रीन होगी, बस यही फर्क है, ठीक है। इसके अंदर बड़ी स्क्रीन है, उसके अंदर छोटी होगी। लेकिन गूगल तो वही है ना सेम, आप सिर्फ जाके वेबसाइट सर्च करेंगे जो मैं आपको बता रहा हूँ। अच्छा, यहाँ पर ये दूसरी वेबसाइट है, मैंने ये भी निकाल के रखी थी बताने के लिए। इसके अंदर हम कर सकते हैं जी साउंड इफेक्ट जनरेट, ठीक है। साउंड इफेक्ट जनरेट, ये मेरे ख्याल में पेड है शायद, हाँ पेड है। चलें इसको फिर अगली क्लास में देखेंगे। अभी जो है ना आपका अकाउंट बनवाते हैं। अभी मैं स्टॉप शेयर करने लगा हूँ, तो जिनका क्लाउड का अकाउंट नहीं बना हुआ वो भी देख लें। ईमान का तो वैसे नहीं बना हुआ ना, तो उसका बनवाता हूँ मैं पहले, फिर जिनका नहीं बना हुआ वो साथ बनाते जाएं या पहले देख लें, क्योंकि रिकॉर्डिंग भी आपको मिल जाएगी, तो आप दोबारा जो है ना वो देख के बना लेना, ठीक है। अभी आपने देखना है कि हम बना कैसे रहे हैं। वैसे इतना मुश्किल नहीं है, पता नहीं इसको समझ क्या नहीं आ रही। चलो ईमान, आप शेयर करो अब स्क्रीन।
नहीं हो रही। क्यों नहीं हो रही? यहाँ पे लिखा आ रहा है द होस्ट इज अलाउइंग शेयरिंग फॉर दिस मीटिंग। अच्छा, एक मिनट रुको। देखो जरा, इधर से मैं अलाउ करता हूँ। चलो अब करो। हो रही है। हाँ, अब नजर आ रही है। गूगल में क्या ओपन किया हुआ था, फिर स्टॉक शेयर कर दिया था आपने? अब तो कुल चल मैंने रहा नहीं। है। आप भी पीछे लग गए और चलो कुछ। हमसे कर। क्या? सर मैं हमसे गलती से हो गया था। क्या? ओके। ये क्या कर रही हो? ऐसे ही तो किया था उस दिन। क्यों किया था ऐसे? क्रॉस करो इसको। सिंपली इसके अंदर लिखो ना, सर्च बार के अंदर, क्लॉड। सर मुझे कैसे बनाना? क्या कह रहे हैं? यहाँ पे। ये वाला अकाउंट बनाना आता है और मैंने बना भी हुआ, खुद से बनाया था मैंने। क्लॉड का अकाउंट? लोड का नहीं, दूसरे का, गूगल क्रोम का। गूगल क्रोम का नहीं बना रहे ना, हमें क्लॉड का बना रहे हैं। गूगल का तो बना हुआ है। हाँ, अब ईमान, अब इसको करो, कंटिन्यू विद गूगल। तो उधर किधर घुस गई थी वो? नया गूगल अकाउंट बना रही थी। दिस ईमेल एड्रेस हैज ऑलरेडी बीन यूज्ड। ओके। और अकाउंट नहीं है गूगल का? है उनमें भी वो बैन हो गया है हाँ, प्लॉट। उसमें भी चला गया है? हाँ। अच्छा। इसलिए तो कहा था। न्यू बनाओ फिर। जैसे। मोबाइल है पास? नहीं वो पापा के पास है। अच्छा, इसको जाओ न्यू प्रोफाइल करो फिर। उधर प्रोफाइल पे क्लिक करो ना। यहाँ पे। हाँ, एक मिनट रुको। अब यहाँ पे। ये किसके अकाउंट है ये दोनों? आमना और ये मुजम्मिल? ये मेरी कजन का, ये मेरे भाई का है। तो इनमें से बना लो ना। इनमें से तो वो चला गया है ना। इनमें भी बनाया था? हाँ। दोनों में? हाँ। वाह। अच्छा। ऐड क्रोम प्रोफाइल करो फिर। हाँ तो वही तो किया था पहले। साइन इन, क्रिएट अकाउंट। अब। हम्म। क्रिएट अकाउंट पर क्लिक करो, क्रिएट अकाउंट पे, फॉर पर्सनल यूज। यहाँ लिखो अपना नाम लिखो। नेक्स्ट। असली नहीं डालो यहाँ पर, जनवरी डालो। ये असली डाल रही हो इसलिए उड़ा देता है वो तुम्हारा। जनवरी लिखो यहाँ पर। ज्यादा सच्ची ना बनो यहाँ पर ना। बस इसको लगा देते हैं। जनवरी करो ना, दिसंबर नहीं करना। जनवरी करो, क्यों? ऊपर ऊपर। यहाँ पर डे पे लिखो 1। क्यों? तुम 18 साल की हो, असली लिख रही हो अपनी। असली लिखोगी तो वो तो उड़ाएगा ना। इसीलिए उड़वा के बैठी हो सारे अकाउंट्स अपने। वहां पर 2000 लिखो पूरा, ईयर के अंदर। जेंडर पे क्लिक करो अब। तो अब यहाँ मेल क्या कर लिखो? लो। कस्टम। वही कस्टम नहीं करना, फीमेल लिखो।
मेल फीमेल ही होता है, और कौन सा जेंडर है। चलो नेक्स्ट करो अब। एक मिनट, रुको रुको रुको। ईमान, मेहरमा, ईमान 5। अच्छा ठीक है, ये कर लो, ये सेकंड वाली। हाँ नेक्स्ट। पासवर्ड लिखो कोई, जो याद भी रहे, ऐसा लिखना। ऐसा ना हाँ, हो कि फिर अगले दिन भूल जाए तुम्हें। इतना छोटा नहीं लिखते हो। वो उसको 8, मतलब कि 8 से बड़ा लिखो। 8 कैरेक्टर से बड़ा लिखो। तो याद कैसे रहेगा इतना बड़ा लिखूं तो। सर मैं मेरा आसान पन, सा बताऊं। मेरा 15 कैरेक्टर का है, मुझे फिंगर टिप्स पे आता है। कोई भी लिख लो ना, कुछ भी लिख लो अपना। सही है। सर मुझे फुल आसान सा आता है, वो बता दूं, तो वो आप याद भी बताओगे तो रहेगा। फिर आपको, आप इसकी लॉगिन ना कर लोगे। बैठो, आप उसको अपना लिखने दो ना। जीमेल उसकी है, बताओगे मैंने पासवर्ड आप। सर नहीं करूंगा। नहीं नहीं, आप उसको रहने दो। सबको पता चल जाएगा। सबको पता चल जाएगा फिर ना वो। लिखो लिखो ईमान, जल्दी करो। वही पासवर्ड लिखो फिर से। ये कैप्स लॉक ऑन करके कर रही हो तुम। नहीं, ठीक है। ये कौन गंद मार रहा है यहाँ पे। एक मिनट। हाँ, वो नहीं, गूगल भी कह रहा है कोई अच्छा पासवर्ड लिखो। ये कैसा पासवर्ड लिखा है। अयान नहीं करो, ये स्क्रीन पे गंद नहीं मारो। क्या अयान लिखूं। भी मार, अब्दुल्ला मार बस। हाँ ठीक है, जो भी मार रहा है वो ना मारे। अब कोई पासवर्ड मैं लिखो ना यार। एक मिनट, इसके अंदर। अच्छा रुको जरा, ये भी कोई अजीब बात है। क्या कोई करूं। एक मिनट एक मिनट एक मिनट, इसको रिमूव करो पूरे पासवर्ड को। इधर लिखो तुम। क्या लिखोगी। अपने वो पप्पा का वो आता है फोन नंबर। फोन नंबर। हाँ, हाँ। उसके आखिरी 4 डिजिट लिखो यहाँ पर। अ, हाँ। अब अपना नाम लिखो। आगे। अब लिखो जी, आगे डॉट डालो, डॉट फुल स्टॉप। हाँ ठीक है, अब नीचे जाके भी वही लिखो। नेक्स्ट करो अब। इन द क्यूआर कोड विद फोन भी अजाब। ये भी कोई अजीब है। हाय हे हे। अब फोन, फोन अब चाहिए। अब फोन है पास। लेके आऊं। हाँ, फोन लेके आओ एक ना। मिनट। Verify some info before creating an account. Google needs to verify some info about your device or phone number, or you can continue this app. ये भी पहले बन जाता था इसके ऊपर अकाउंट, लेकिन अब जो है ना, वो कहता है कि फोन होना लाजमी है। अब ये फोन नंबर भी वेरीफाई करेगा। तो जिनको नहीं आता गूगल अकाउंट बनाना, उनको भी आ जाएगा। अयान को तो आता है, बाकियों को अगर नहीं आता तो उनको भी आ जाएगा समझ। लेकिन अगर मोबाइल भी बनाओगे तो मोबाइल पे ज़्यादा आसान होता है, ठीक है। तो मोबाइल लेके आएगी तब आएंगे आगे। अच्छा चलें, जब तक वो आती है कुछ आपसे मैं पूछ ही लेता हूँ। अयान, आप क्लास में क्यों नहीं आते। इतने दिनों बाद आए हो आप। सर अभी
मंथ पूरा हमने 2 मंथ छोड़ दिया था। 2 मंथ हमने नहीं ली थी क्लास। हैं? जी। क्या कह रहे हो? हमने 2 मंथ क्लास नहीं ली थी, दोनों क्लासें, इंग्लिश वाली भी और ये भी। अभी शुरू किया है फिर? जी। अच्छा। ये फर्स्ट एआई क्लास है, दोबारा से ओके शुरू किया जब। ओके ओके। चलें जी। ईमान तो आ जाए अब। सर, सर आपसे आसान क्वेश्चन कर रहा है कोई। क्वेश्चन करें? सर हम्म। सर हाँ जी। ओ अब पापा बाहर नहीं आने दे रहे। क्या? पापा बाहर नहीं जाने दे रहे। बाहर किधर जाना है? बाबा के ले मोबाइल आओ ना। नहीं नहीं, वो पता नहीं कौन सा आदमी आया है यहाँ पे। अच्छा। अच्छा फिर हाँ। क्या करें? मोबाइल तो चाहिए, ऐसे तो अकाउंट नहीं बनेगा। सर आसमान कह रहा है कि जैसे ईमान आपी ने अपनी आईडी पे डीपी लगाई हुई है, आसमान कह रहा है कि ऐसे कैसे लगाएंगे हम लोग। नो सर। जूम के अंदर से जाके। कैसे? जी। जूम ऐप ओपन करोगे ना, उसके अंदर प्रोफाइल के अंदर जाके एडिट करोगे तो ऐड कर सकते हो वहां पर, डाउनलोड करके इमेज। थैंक यू सर। अब फिर ईमान क्या करें? मोबाइल तो चाहिए ना ये अकाउंट बनाने के लिए। ये वो इस नमाज पढ़ रहे थे। ये इसीलिए नहीं बन, इसीलिए उड़ जाते हैं तुम्हारे अकाउंट। सच्ची बनती हो ना, उस 18+ ये यूज कर सकते हैं सिर्फ। तुम तो अभी पता नहीं कितने साल की, 13 14 साल की, वो वही एज डालती होगी, तुम वो अकाउंट पकड़ के उड़ा देता है। उसकी भी गलती नहीं है ना, वो चिल्ड्रन को यूज नहीं करने देते ना ये वाला। लेकिन तुमने सच्ची एज डाली है सारी, उसको बताया कि मैं भाई अगर मैं मैं 14 साल की हूँ। बोलूंगी तो गुनाह नहीं मिलेगा? क्या? झूठ बोलूंगी तो गुनाह नहीं मिलेगा? किसको झूठ बोलने से नहीं मिलता? फिर प्लॉट ना चलाओ। क्यों? हाँ तो फिर एज तो वही लिखनी पड़ेगी ना, 18 से बड़ी, या फिर वेट करो 18 होने का। सर मेरी गूगल अकाउंट पे 25 साल उम्र है। हाँ, एज बड़ी लिखनी पड़ती है गूगल अकाउंट के अंदर, वरना बहुत सारी जो है ना चीजें नहीं वो करने देता, ओपन ही नहीं करने देता। ना चैट जीपीटी चलेगी तुम्हारे पास, ना क्लॉड चलेगा, ना परप्लेक्सिटी, और ना ही कोई और अकाउंट चलेगा एआई का, कोई भी नहीं चलेगा अगर तुम जो है ना वो 18 से नीचे रखोगी अपनी एज। मैं 3 से नीचे नहीं रखती, मैं वो 2009 लिखती हूँ। 18 से नीचे ही है वो, 2009। मैथ फिर नहीं पढ़ी? क्या? मैथ नहीं पढ़ी हुई? पड़ी हुई है। लगता तो नहीं है। क्यों, मुझे सब कुछ आता है मैथ में। अभी जो सवाल किया मैंने ये तो 2009 लिखती हो तो 18 से बड़ी कहाँ से होगी? ये क्या? हाँ तो वेरीफाई नहीं किया तो वो ट्राई अगेन करवाएगा ना तुमसे। अच्छा इसको क्रॉस कर दो अब। मुस्फिर और मुझे सब माही से वेरीफाई स्क्रीन शेयर करना करवाता हूँ, पड़ता है। उनका तो अकाउंट होगा ना, गूगल अकाउंट। नेक्स्ट नहीं करना, क्रॉस करो इसको, फिर से बनाएंगे। फिर से च- क्यों? हाँ तो या इसको एक मिनिमाइज बार कर दो, लगा के मिनिमाइज बताओ। कर दो इसको, मिनिमाइज कर दो। जब अब ये मोबाइल आए कहाँ तो फिर, पे- जब मोबाइल आए फिर मुझे बताना। अब ये कहाँ चला गया? वो मिनिमाइज हो गया है ना। कहाँ है? लैपटॉप, लैपटॉप नहीं चलाती क्या? चलाती हूँ। दूसरी साइड पे जाओ, वो जो गूगल का आइकॉन बना हुआ है जूम के साथ, इस साइड पे, राइट साइड पे। इस साइड पे? राइट साइड है जूम की, हाँ ये। अच्छा ये वाला सही। ओ, हाँ अब इसको स्टॉप शेयर कर दो स्क्रीन को, मुझसे ये और क्या वहीं हो से गया? शेयर करवाता हूँ। हाँ वो रीस्टार्ट हो गया, फिर से करना पड़ेगा। कोई क्रॉस ही कर दो बल्कि। ठीक है, अब स्टॉप शेयर करो अब। मुश्किल और महीना आपका भी क्लॉड का अकाउंट नहीं है ना?
नो सर। तो आप स्क्रीन शेयर करो अब। सर मेरा भी नहीं है। आप आपको मैं बनवा दूंगा, ठीक है जैनब। मुझे महीन आप जो है ना वो स्क्रीन शेयर करो। सर। सर। हाँ जी मान। ऐसे करके हम 20+ अकाउंट्स बनवा सकते हैं। क्या 20+? अ, जब वो डेट ऑफ बर्थ डालोगे ना बड़ी, हम्म। डेट ऑफ बर्थ जब डालते हैं तब उसके अंदर जो है ना, वो डेट ऑफ बर्थ आप जब डालते हो उसके अंदर, गूगल जब बना रहे होते हैं तो उसके अंदर 20+ डाल देना बस। नहीं, मैंने हाँ, कहा कि ऐसे हम 20 से ज्यादा अकाउंट्स बनवा सकते हैं। 20 से ज्यादा एक डिवाइस पे हाँ। नहीं बनते, लॉग आउट करने पड़ते हैं दूसरे। 20 से तो नहीं, खैर ये तो मेरे ख्याल में 8-9 से ज्यादा अकाउंट नहीं बनाता एक डिवाइस के ऊपर। 5 से ज्यादा बनाता है। क्या? अब 5 से ज्यादा और 8 से कम बना सकते हैं। 8 अकाउंट बनाता है सिर्फ, 8 से ज्यादा नहीं बनाता। ये बना तो है आपका मुस्फिर और माइन, इसको क्रॉस करो ना। इसको यहाँ से क्रॉस करो, इसको ये जो आ रहा है। हाँ ये है तो सही आपका अकाउंट, आप तो कह रही थी नहीं है। नो सर, मुस्फिरा ने कहा था। हाँ, ये देखो अब यहाँ से इतने सारे तो आपकी चैट्स भी नो हैं पूरी। सर, मैं बता रही थी जो आपका जो है वो जीरो जो है वो लिखा हुआ था जो 100 तक, वो तो आ ही नहीं रहा है। हमारे नहीं आता। हाँ तो सर एक्सटेंशन पहले करोगे। तो नहीं क्राउड खुलता था, अब तो खुल गया है। देखो ना आप, स्क्रीन शेयर करवा के मैंने करवाया तो फिर वो डर के खुल गया, ऐसा ही है। एक्सटेंशन आप ऐड करोगे तभी जाके वो होगा ना, जो मैंने एक्सटेंशन बताई थी पिछली क्लासेस के अंदर, वो ऐड करोगे तब आपको जाके ना वो बताएगा कि कितने क्रेडिट्स रह गए हैं, कब जो है ये रीसेट होगा। और अगर लिमिट खत्म भी हो जाए तो फिर वो आप जो है ऐड कर सकते हो चैट दूसरे चैट बॉट्स के अंदर या जेमिनाई के अंदर या चैट जीपीटी के अंदर। वो आप ऐड करोगे तब जाके होगा, एक्सटेंशन ऐड करनी पड़ती है। जी सर। ठीक है। हाँ तो और किसी का अकाउंट नहीं बना हुआ वो बताए मुझे। रुकैया का नहीं बना हुआ होगा मुझे पता है। सर बना हुआ है। अच्छा, मोबाइल पे ही है ना? यस। यस यस। हाँ तो फिर आप कैसे कहती हो कि मोबाइल पे मुझसे काम नहीं होता, ये चीज़ नहीं होती मोबाइल के ऊपर। नहीं, मैंने कब कहा है सर? मैं भेजूं मैसेज? अच्छा, सॉरी सॉरी। सर, हाँ जी। मोबाइल मिल गया, फिर से बनाओ। मोबाइल मिल गया? हाँ। वो ना, आप रुको जरा, ये ना क्लास एंड करते हैं ठीक है, आपको फिर मैं बनवाता हूँ, क्योंकि बाकियों को आता है अकाउंट बनाना, ऐसा ही है। मुझे क्या पता। हाँ तो बाकियों को आता है अकाउंट बनाना। अगर वो नहीं होगा तो फिर मैं ना इसकी स्क्रीन रिकॉर्डिंग करके ना वो आपको भेज दूंगा ग्रुप के अंदर, ठीक है। मेरा को नहीं आता, वो कह रही है। तो जैनब भी रुक जाएगी ना, क्लास को एंड करते हैं फिर आप ज्वाइन करो दोबारा से, ठीक है। क्यों? हाँ तो जिनको आता है वो तो जाए ना, क्लास का टाइम भी वैसे एंड होने वाला है तो ये देर लगेगी आपके इसको बनाने में। सर तो वही लिए हो जाए। तो रिकॉर्डिंग वो होगी ना, इसके अंदर रिकॉर्डिंग है, हमारी रिकॉर्डिंग हो रही है। ठीक है, अल्लाह अच्छा हाफिज। ठीक है। ओके, अल्लाह हाफिज। ठीक है, तो ये जो मैंने बताए थे ना, तो इनको आपने अल्लाह करना है, हाफिज। ठीक है।
मैं एंड करने लगा हूँ।